हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल स्वीटी ब्लॉग। आज तो हूँ बुधवार सकाल उठिक गाधे गाधा सब कर सारे आ पु भी टिफिन बन सारे तो कहला पास्ता नब बोली तो पास्ता बनी ये टाइम आसी 6टा बजल टे अंधार अच्छी देखो टे अंधार अच्छे जाऊँगी रेडी भी ड्रेस पतर पिंधि सारे रेडी सारे पुआ को डाकि तो स्कूल छाड़ी जिम भी अच्छी कल तो किसी ब्लॉग अपलोड भी करनी ट्यूसडे दिन कि वीडियो भी बन नी कि अपलोड भी करनी आज आज अपलोड करी मो ब्लॉग जब आपको पसंद आसते सब्सक्राइब करेंगे और मो ब्लॉग को लास्ट जाए देखिए कि जानपारे मुझे दिन सारा कौन कर। हेलो फ्रेंड्स, देखते रेडी हो गलुनी पुअर मोर जाऊँ ए गाड़ी काढ़ी गाड़ी काढ़ी जी देखते आसिक पहुँच गलु स्कूल जाऊँ क्लास छाड़ी पहला जाऊँ टे माछ कि आज तो बैक सॉरी आज तो चेस्ट मारिलु चेस्ट मारिक आस जाऊँ टे माछ कि माछ कि जी घर देखो माछ कि आसीगलु जाऊँ देखा हेलमेटा पिंधि मत कौन जीव कड़े अटो वाला तू तो हेलमेट पिंधु तो गाड़ी ये कखारू फूल पड़ी ये खाली परिया पड़ी आगे अच्छे माछ माछ पाखे पहुँचा देखो पहुँची गले आसिक माछ पाखे कि भिड़ माछ तो किन सारे जाऊँ जी नानी को छाड़ी जी घर को तरकारी कर माछ। हेलो फ्रेंड्स, मार्केट माछ नहीं आसिक भजा भी बसी सारे खाई बोली भजा बसी वो कखर फूल बाछुच्च भाजी देखते कखार फूल भाजुची कखार फूल सजना शाग पकईकि भाजी कहीं हजबैंड खाई पखाड़ माछ भजा बैगन टमाटो आलू चकड़ा आ पखाड़ ऑफिस खाई जी। हेलो फ्रेंड्स, देखो माछ भाजी तरकारी बसी सारे सोरष मसला दी कर देखेनि सोरष बटा दी कर सिंपल हेलो फ्रेंड्स, देखो ये मुझे चिकेन नहीं बोनलेस चिकेन छोट छोट पीस काटी तादेह मुझे पकईदेवी अदा रसुण पेस्ट गोलमरिच गुंड गोटे चामच आ लंका गुंड लुण ये सब को भल भाव मैरिनेट करके अध घंटा छाड़देवी फ्राए करी मैंने तेल सेकी तेल सेकी करी आज फ्राइड राइस करी हेल्दी वाला बिना अल्प ऑयल यूज करके कला देखेबी। देखो चितौ पिठा करी जल्दी जल्दी खाई जाऊँ जी कहीं टाइम हो गला पुअर स्कूल छुट्टी टाइम हो गला डेरी भी हो गला अधा रोषे कर आसले करी
छुआ 3 जन कौन हो दांडारे गिनी बजाऊँ बो बस जगिकी ये सोमुना सिपुना गोटे तो सांग किए आसी पु तो आसनी सी आसले सी खेल देखते पु पड़े तो फेवरेट जगह केवटू चॉकलेट किनी चलो चॉकलेट किणवा जल्दी ये बाहर देखुन कौन अच्छी देखुन भाई मैंने देखुन तो देखुन ये नबुनि कि ये अच्छी बा पुआ ये सब चॉकलेट नहीं आसी खुशी A few moments later. देखते पुआ को तो स्कूल नहीं आसली जाऊँगी जी जो चिकेन को मैरिनेट करी तेल देके फ्राए करी मैंने सेकिबी तावा भी बसई तावा तेल भी दे दीजिए चिकेन गोटा पकई दिए चिकेन गुड़ा सब पकईदेली जाऊँगी सीम फ्राए ये करी दीपट जाक सेकिबी भलसे सीझीज भलसे हेलो फ्रेंड्स देखो फ्राइड राइस करी बोली परिया सब काट दीजिए फुलकोबी बंधाकोबी गाजर बीट बीन्स सब काटी और परिया भाग बेसी रहा राइस भागटा कम रहा कहीं हेल्दी वाला फ्राइड राइस बनाऊँगी से राइस कम रहा बेसी रहा भेजिटेबलटा खाइले भल देहपाई वेट लॉस पे यहाँ पियाज कढ़ई बसैले तेल पकईदे अल्प तेल करी देखो जीरा पकई देती जीरा पियाज राग पसंद तो कंचा लंका मुझे पकड़ी राग मत राग भल लगे तो कंचा लंका पकई देती देखो परिया सब पकईदेली जो परिया सब काटी कही सब पकईदेली ये भलसे सीझी जाऊ देखो परिया गुड़ा सीझीगला जाऊँगी पालंग शाग काटिक रखी देदेवी देखो परिया सब मोर भलसे सीझीगला जाऊँगी भात देदेवी भात कम भातर क्वांटिटी कम रहा ताहे तो चिकेन जो मैरिनेट करके फ्राए करती ताकू देदेवी तापर सोया सॉस टिके और लंका गुंड मत राग भल लगे लंका गुंड पकड़ देखो मो फ्राइड राइस रेडी हो गला चिकेन हेल्दी फ्राइड राइस हेल्दी चिकेन फ्राइड राइस रेडी खाइला बेले आउटे गरम करदे खाइबे हेलो फ्रेंड्स देखो खाया टाइम होगा जाऊँ खाइबू खाया पिया करूँ बढ़ा बढ़ी कर समस्ते बढ़ा बढ़ी कर सारा खाइबू देखते आम कोड़ी सुखी डबारे कोड़ी एपटे सोरिष देखो कौन गेंडू गछ लगे केते सुंदर बढ़ी एपटे अपराजिता गछ से भी माड़ुची तार बाड़ दिखाई माने ये दिखाई एपटे तो बैम्बू ट्रीटा देखो यहाँ हूँ बाड़ी बापा आज बैगण गछ टमाटो गछ लगे ये आम बाड़ी ये बो बापा सब आज आसी बाड़ी को ये आम टगर गछ सब लगी এটা হচ্ছে আত্ত গছ আত্ত ফলিছে A few moments later. देखो मोर चिकेन फ्राइड राइस वेजिटेबल फ्राइड राइस और एग पोच यहाँ शाग भजा सजना शाग भजा बाड़ी देखो खाया बसी गलु बाड़ी आसिकी बो आसिले अच्छा छटा खेलुं ना मारपिट होती पुओ जाइए ना बो Much later. हेलो फ्रेंड्स पुअर तो स्केटिंग क्लास था से खरा टे शोकी उठिकी पुओ को स्केटिंग क्लास नहीं आसती स्केटिंग करियो बोली हेलो फ्रेंड्स स्केटिंग क्लास पाखे जनकर व्रतकर रोला गोटे पुअर छोट पिलार से जाऊला बाजा बजिकी तो देखुली वीडियो भी बन देती आप देखिए बोली
ତାହେଲେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏନ୍ଜୟ କରନ୍ତୁ।